मैं आईएमसी एसोसिएट, हमारे पास एक तुलसी, श्री तुलसी आईएमसी का ज़बरदस्त प्रोडक्ट जो दुनिया की नंबर 1 तुलसी में आती है। ये 5 अर्कों से बना है और इसकी खूबी ये है कि आपको 200 प्लस बीमारियों में काम करती है, जैसे थायराइड है, मुंह में छाले हैं और कच्ची ढकार आ रही है, बदहजमी है। इस सब समस्याओं के लिए केवल 5 बूंद सुबह शाम गुनगुने पानी के साथ पीना है और आपकी बीमारियों को धीरे धीरे करके ख़त्म करने, जड़ से ख़त्म करने की शक्ति रखती है। धन्यवाद। गुड आईएमसी। आप लोगों को अगर इस तुलसी का प्रयोग करना है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, फैजाबादी आईएमसी, और शेयर करिए, लोगों तक पहुंचाइए। धन्यवाद। गुड आईएमसी।